अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात का दिन है और इस वक्त 2 बज चुके हैं और तूफ़ान जो है जो कि आ रहा था वो स्टार्ट हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं अच्छी खासी हवा चल रही है और ये देखें और ठंड बढ़ती जा रही है। ओ माय गॉड, ये देखें जी, स्टॉर्म बर्स्ट, स्नो बर्स्ट कह लें, आज जो है वो -7 तक जो है ना वो चला जाएगा। और ये हिस्ट्री में है, आज 500 साल की हिस्ट्री में है कि ह्यूस्टन में -7